हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। मैं आज गुवाहाटी जा रहा हूँ। ठीक है गाइस, आज ट्रेन से जा रहा हूँ मैं गुवाहाटी। यहाँ पे एक पत्थर का घर भी है, जिसे तब तक ये वीडियो में बने रहे। आप लोग को मेरे ट्रेन जा रहा है, स्लो जा रहा है, बहुत आगे में है नदी के पास। तो आप लोग को मैं दिखाती हूँ। चलिए गाइस, आप लोग को दिखाती हूँ मैं ये जगह। तो ये देखिए, दिखाई दे रहा है आप लोग को। ये देखिए मंदिर दिशा स्टेशन। तो गाइस आप देख सकते हो, ये मंदिर दिशा स्टेशन। ये देखिए अभी कितना टाइम हो गया, 3 बजने वाला है। ये पेड़ है क्या? देखिए सुनसान है स्टेशन, कोई भी नहीं है आदमी, एक भी पैसेंजर नहीं है गाइस यहाँ पे। सिर्फ ये स्टाफ में दिखा देता है, पूरा खाली है वेटिंग हॉल। और ये देख सकते हो आप लोग। देखिए दो बंदा जा रहा है साइकिल लेकर, पूरा खाली है स्टेशन। आराम से देखिए, ब्लॉगिंग दो लड़का जा रहा है साइकिल लेकर। देखिए गाइस, ट्रेन भी इतना फास्ट जा रहा है। फास्ट जा रहा है गाइस। देखिए अभी अगर गिर गया तो डायरेक्ट ऊपर पहुंच जाएगा गाइस। गिर जाएगा तो हम लोग मर जाएंगे। देख सकते हो गाइस, यहाँ पे कितना सारा कोला का पेड़ है। मुझे मेरा वीडियो को सपोर्ट करना गाइस, मेरा चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं क्योंकि इतना रिस्क से बना रहा हूँ वीडियो, इतना रिस्क लेके वीडियो बना रहा हूँ आप लोग के लिए। सिर्फ आप मुझे लोग के लिए सपोर्ट करना गाइस। और देखिए आप लोग यहाँ पे एक छोटा मोटा रनिंग जा रहा हूँ हम लोग इधर में। देखिए चला पहुँचने वाला है, पहुंचने वाला हो गया गाइस। फिर हम लोग यहाँ से जाएंगे गुवाहाटी, ये वाला लाइन से। तीसरा लाइन से, 1 नंबर या 2 नंबर? ये दो नंबर वाला से। ये देखिए ब्रिज, बाय रोड जाता है, बाय रोड यहाँ पे आता है, बाय रोड। हम लोग लामनिंग घुस रहा है, इधर स्टेशन आ गया। देखिए लामनिंग स्टेशन, ये मंदिर है। का मंदिर है, शिकार आ रहा है। देखो गाइस, आग चल रहा है। देखा नहीं, ये कितना बड़ा भेंडा था। हल्का तेज हो जाती है, मोबाइल पड़ गया कैसे। यहाँ पे जिम होता है, जिम होता नहीं, जिम है वही जिम है। यहाँ पे बॉडी वॉडी बनाता है आदमी लोग, जिम कर दिए। खतरनाक बॉडी। यहाँ पे दारू मिलता है, नंबर 1 MC डाउन। अभी हम लोग जा रहा है गैस लॉबिंग से गुवाहाटी जा रहा है हम लोग। देखिए ट्रेन कितना फास्ट हो गया अभी। गुवाहाटी जा रहे हैं हम लोग गैस। बना रहा है गैस, क्योंकि गाड़ी बहुत स्पीड चल रहा है, मोबाइल भी गिर सकता है गैस। तो आपको मैं थोड़ा बाद में दिखाती हूँ आप लोग को, वीडियो में बने रहे। हेलो गाइस, मैं लामनिंग का आने का टाइम में वीडियो नहीं कर पाया था, क्योंकि मेरा एक कॉल आया था, तो मैं कॉल में बात कर रहा था, तो इसलिए मैं मतलब वो वीडियो नहीं कर पाया था। तो मैं अभी हुजाई छोड़ के जा रहा हूँ। तो देखिए ये वाला नज़ारा, क्योंकि अभी अंधेरा हो चुका है ना, और अभी शाम का टाइम है। देखिए पूरा अंधेरा हो गया। देखिए गाइस, ये अभी हम लोग हुजाई छोड़ के जा रहा है। क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा
बहुत सारा अच्छा है जगह, ये जगह बहुत सुंदर है। आप लोग आइए यहाँ पे एंजॉय करिए, सुंदर है ये वाला नज़ारा। ये सब धान का खेत है यहाँ पर धान लगाता है, बड़ा बड़ा खेत है। और मैं अंदर बैठा हूँ क्योंकि दरवाज़ा का पास नहीं गया हूँ, क्योंकि दरवाज़ा का पास जाऊँगा क्योंकि गाड़ी इतने स्पीड जा रहा है ना, तो अगर फ़ोन गिर जाएगा तो फिर मेरा पास वो एक ही फ़ोन है, फिर लेने नहीं मिलूँगा मैं, इसलिए तो मैं अंदर बैठ के वीडियो कर रहा हूँ। तो आप लोग देखिए और मुझे सपोर्ट करना गाइस। आप लोग मेरा वीडियो को देखते हो गाइस, लेकिन मेरा वीडियो को सब्सक्राइब नहीं करते हो गाइस। आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए गाइस। आप लोग मेरा चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं करते हो, लेकिन मेरा वीडियो देखते हो, सब्सक्राइब नहीं करते हो। आप लोग मेरा वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए गाइस। मैं आप लोग के लिए इतना मेहनत कर रहा हूँ, आप लोग मुझे सब्सक्राइब कीजिए गाइस। आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिए। देखिए गाइस ये वाला, क्योंकि अभी ट्रेन अभी इतना स्पीड जा रहा है ना, इसलिए कुछ क्लियर नहीं आ रहा है स्पीड। हेलो गाइस, हम लोग अभी आ गए हैं गुवाहाटी पर हम पहुंच चुके हैं, अभी जा रहे हैं हम लोग। तो आप लोग देख सकते हैं ये है गुवाहाटी स्टेशन। हम लोग अभी जा रहे हैं अंदर, आउटर पे हम लोग। देखिए गाइस हम लोग अभी जा रहे हैं अंदर, तो आप लोग को दिखाती हूँ मैं गुवाहाटी स्टेशन कैसा है। चले हैं गुवाहाटी स्टेशन पर, राजधानी एक्सप्रेस जा रहा है गाइस। तो अभी हम लोग लिफ्ट में जाएंगे। ये गुवाहाटी स्टेशन, ये है गुवाहाटी स्टेशन प्लेटफॉर्म। प्लेटफॉर्म नंबर 2 पे है। अभी हम लोग जा रहा है इलेक्ट्रिक सिटी पे। ओके गाइस, ये बिहू का देखिए गाइस, इतना बड़ा फैन। देखिए अभी हम लोग जाएंगे उधर एटीएम पर। देखिए गाइस ये वाला पानी गिर रहा है, कितना सुंदर गुवाहाटी स्टेशन। देखिए गाइस ये पहले का ट्रेन था, 1998 में का ट्रेन यहाँ पे रखा है। देखिए आप लोग अच्छे से देखिए। देखिए गुवाहाटी से जा रहा है, गुवाहाटी से जा रहा है। अभी बहुत रात हो गया, अभी रात का 12 बज रहा है।
पूरा सीट खाली है गाइस। हम लोग बैठा है आराम से, जा रहा है हम लोग को। मैं सुबह को दिखाता हूँ, सुबह को दिखाता हूँ मैं घर जाने वाला सीन। ओके, गुड नाइट गाइस। हेलो गाइस, अभी मैं वीडियो यहाँ पर ख़त्म करती हूँ। आज मैं बहुत थक गया हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।